छोटा सा वीडियो पर आप सब मैकेनिक भाई का स्वागत है। अभी जो गाइस मैं सेट कर रहा हूँ इनकॉन का इंजन आप लोग देख सकते हैं। इंजन इनकॉन का इंजन। तो इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोग को बताना चाहूँगा। जब भी आप लोग इनकॉन इंजन करें, साइन इंजन करें, ग्लैमर का इंजन करें, ये सब गाइस हम लोग का बेयरिंग होता है, मेन बेयरिंग आप लोग मैं दिखा दूँ। हम लोग का मेन बेयरिंग होता है, ये वाला जो बेयरिंग होता है ना, इसको ज़रूर चेंज कीजिएगा ताकि हम लोग का इंजन का साउंड क्वालिटी बेहतर निकले। अगर गाइस इस बेयरिंग का चेंज करें तो इंजन का साउंड क्वालिटी गाइस अच्छा सच्चा निकलता है। गाइस मेरे पास होंडा का जेन्युइन बेयरिंग है, देख सकते हैं। इसका प्राइस 681 रुपये का बेयरिंग आता है। एक बेयरिंग ओनली 681 रुपये तक। तो इसको मैं फाड़ता हूँ और आप लोग को मैं दिखाता हूँ निकल के। ये होता है गैस वो बेयरिंग हम लोग का ओरिजिनल बेयरिंग होता है। इसको यहाँ पर लगा रहता है गैस बेयरिंग हम लोग का इस पर लगा रहता है। तो इसको मैं थोड़ा सा हीट करके ठोक के अंदर डाल लेते हैं। मेरे पास हैम्बर है, हैम्बर के मार सके मेरे पास हैम्बर है। इसे थोड़ा सा ठोकेंगे ना हम लोग इजीली गैस बेयरिंग अंदर चल जाएगा। थोड़ा सा पहले टप होता है ठोकना, इस तरह से मारेंगे ना चल जाएगा। ठीक है, जा रहा है ना, इस तरह से हम लोग मार के इसको अंदर बिठा लेंगे बेयरिंग को। देखिए इजीली गैस हम लोग का अंदर जा चुका है। अंदर जाने के बाद ये वाला बुश जो होता है यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर लगने वाला है। अगर इस बेयरिंग को चेंज कर लेते हैं साउंड क्वालिटी इतना मस्त निकलेगा ना गाइस, पूरा मज़ा आ जाएगा इंजन का साउंड क्वालिटी सुनते। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब फुल फिटिंग देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग का डिवीजन फिटिंग देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में जाकर।